हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल टेक्निकल गणेश पर। मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ किस तरह आप भी अपने घर पर हॉट वाटर हीटर बना सकते हो। तो चलो मैं वीडियो स्टार्ट करता हूँ। इसके लिए आपको वायर की ज़रूरत रहेगी और 2 ब्लेड की और 4 माचिस की तीली होगी और एक पानी का गिलास। सबसे पहले आपको इन माचिस की तीलियों को इससे जोड़ना पड़ेगा। मैंने माचिस की तीलियों को ब्लेड से जोड़ दिए। अब आपको इन वायरों से जोड़ना पड़ेगा, एक इस तरफ और एक इस तरफ। मैंने इन वायरों को भी इससे जोड़ दिया है। अब चलो चेक करके देख लेते हैं। देखिए पानी का गिलास और ये इसके अंदर। अब मैं इसको इलेक्ट्रिक बोर्ड में लगाता हूँ। अब मैं ऑन कर रहा हूँ। आप देख सकते हो पानी गर्म हो रहा है। और ये काम कर रहा है। आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना। और 18 साल से कम बच्चे उम्र के कम बच्चे इसको घर पर ना दोहराए।